जय श्री राम। मित्रों, अब परशुराम जी और अधिक गुस्से में हैं और भगवान रामचंद्र जी को कहते हैं कि तू शिव जी का धनुष तोड़कर उल्टा हम ही को सिखाता है, ज्ञान सिखाता है हमको। आगे इसी कड़ी में देखते हैं क्या बातें होती है राम और परशुराम के बीच में। बंधु कहई कटु सम्मत तोरे, तू छल विनय करसि कर जोरे, करो परितोष मोर संग्रामा, नाहित छाड़ी कहाओ बरामा। तेरा यह भाई तेरी ही सम्मति से कटु वचन बोलता है और तू छल से हाथ जोड़कर विनय करता है। या तो तू युद्ध भूमि में मेरा संतोष कर, नहीं तो राम कहलाना छोड़ दे। छलु तज करही समरु शिव दोही, बंधु सहित नत मारमु तोही। भृगुपति बकही कुठार उठाए, मन मुस्काही राम सिर नाए। अरे शिवद्रोही, छल त्याग कर मुझसे युद्ध कर, नहीं तो भाई से तुझे मार डालूंगा। इस संसार में परशुराम जी के कुठार उठाए बक रहे हैं और श्री रामचंद्र जी सिर झुकाए मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं। गुनह लखन कर हम पर रोसु, कतहु सुधाई हूँ ते बड़ दोसु। टेढ़ जानी सब बंदई को आहू, बक्र चंद्रमाही ग्रसैन राहु। श्री रामचंद्र जी मन ही मन कहा, गुना तो लक्ष्मण का और क्रोध मुझ पर कर रहे हैं। कहीं कहीं सीधेपन भी बड़ा दोष का कारण बन जाता है। टेढ़ा जानकर सब लोग किसी की वंदना करते हैं और टेढ़े चंद्रमा को राहु भी नहीं ग्रसता। राम कहे ऋष तजिए मुनीसा, कर कुठारुआ गेय सीसा। जहि ऋष जाई करिय सोई स्वामी, मोहि जनाई आपन अनुगामी। श्री रामचंद्र जी ने कहा, हे मुनीश्वर, क्रोध छोड़िए। आपके हाथ में कुठार है और मेरा यह सिर आगे है। जिस प्रकार आपका क्रोध शांत हो जाए, हे स्वामी, वही कीजिए। मुझे अपना अनुचर समझिए, अपना दास समझिए। प्रभु सेवक ही समरुकश, तजहु भी प्रवर रोसु। बेसु बिलो के कहे सुकछु, बालक हूं नहीं दोष। स्वामी और सेवक में युद्ध कैसा। हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, क्रोध का त्याग कीजिए। आपका वीरों का सावेश देखकर ही बालक ने कुछ कह डाला था। वास्तव में उसका कोई दोष नहीं है। देखी कुठार बाण तनुधारी, भैलरी कहीं रिस बीरु बिचारी। नाम जान पे तुम ही न चीन्हा, बंस सुभाय उतरते ही दीना। आपको कुठार बाण और धनुष धारण किए देखकर और वीर समझकर बालक ने को क्रोध आ गया। वह आपका नाम तो जानता था, पर उसने आपको पहचाना नहीं। अपने वंश रघुवंश के स्वभाव के अनुसार उसने उत्तर दे दिया, जो तुम औते हो मुनि की नाही, पदरज सिर शिशु धरत गोसाई।
क्षमहु चूक अनजानत केरी, चाहिए विप्रउर कृपा घनेरी। यदि आप मुनि की तरह आते तो हे स्वामी, बालक आपके चरणों की धूलि सिर पर रखता। अनजाने ही भूल को क्षमा कर दीजिए। ब्राह्मणों के हृदय में बहुत अधिक दया होनी ही चाहिए। हमई तुमई सरवरी कसीना था, कहु न कहाँ चरण कह माथा। राम मात्र लघु नाम हमारा, परसु सहित बड़ नाम तुम्हारा। हे नाथ, हमारी और आपकी बराबरी कैसी? कहिए ना, कहाँ चरण और कहाँ मस्तक? कहाँ मेरा राम मात्र छोटा सा नाम और कहाँ आपका परशु सहित बड़ा नाम? देव एक गुण धनुष हमारे, नव गुण परम पुनीत तुम्हारे। सब प्रकार हम तुम सनहारे, क्षमहु भी प्रयपराध हमारे। हे देव, हमारे तो एक ही गुण धनुष है और आपके पास पवित्र सम दम तप सोच क्षमा सरलता ज्ञान विज्ञान और आस्तिकता, ये 9 गुण हैं। हम तो सब प्रकार से आपसे हारे हैं। हे विप्र, हमारे अपराधों को क्षमा कीजिए। बार बार मुनि विप्रवर, कहा राम सन राम। बोले भृगुपति सरुस हसी, तहु बंधु समबाम। श्री रामचंद्र जी ने परशुराम जी को बार बार मुनि और विप्रवर कहा। तब भृगुपति परशुराम जी कुपित होकर अपना क्रोध की हंसी हंसकर बोले, तू भी अपने भाई के समान ही टेढ़ा है। निपटहि द्विज करी जान नहीं मोही, मैं जस भी प्रसुनावहु तो ही। चाप श्रुवासर आहुति जानू, कोप मोर अति घोर कृषाणु। तू मुझे निरा ब्राह्मण समझता है क्या? मैं जैसा विप्र हूं, तुझे सुनाता हूं। धनुष को श्रुवा, बाण को आहुति और मेरे क्रोध को अत्यंत भयंकर अग्नि जान ले। समिधि सेन चतुरंग सुहाई, महामहीप भये पशुआई। मैं यही परसु काट बलि दीने, समर यज्ञ जप कोटिन कीने। चतुरंगणी सेना, सुंदर समिधाएं, यज्ञ में जलाई जाने वाली लकड़ियां को समिधि कहते हैं। बड़े बड़े राजा उसमें आकर बलि के पशु हुए हैं, जिनको मैंने इसी फरसे से काटकर बलि दिया है। ऐसे करोड़ों जप युक्त रणयज्ञ मैंने किए हैं। अर्थात जैसे मंत्रोच्चारण पूर्वक स्वाहा शब्द के साथ आहुति दी जाती है, उसी प्रकार मैंने पुकार पुकार कर राजाओं की आहुति दी है, बलि दी है। मोर प्रभाव विदित नहीं तोरे, बोलसी निदरि विप्र कय ढोरे। भंजऊ चापु तापु बड़ दाड़ा, अमिति मनहु जीत जग उठाड़ा। मेरा प्रभाव तुझे मालूम नहीं है, इसी से तू बालक के धोखे मेरा निरादर करके बोल रहा है। धनुष तोड़ डाला, इससे तेरा घमंड बहुत बढ़ गया है। ऐसा अहंकार है मानो संसार को जीत करके खड़ा है। राम कहा मुनि कहु विचारी, ऋषयति बड़ी लघु चूक हमारी। छुअत ही टूट पिनाक पुराना, मैं के ही हेतु करऊं अभिमाना। श्री रामचंद्र जी ने कहा, हे मुनि, विचार कर बोलिए। आपका क्रोध बहुत बड़ा है और मेरी भूल बहुत छोटी है। पुराना धनुष था, छूते ही टूट गया, मैं किस कारण अभिमान करूंगा। जो हम निंदर ही विप्रबदी, सत्य सुनाओ भृगुनाथ। तौ अस को जग सुभटु जही, भय बस नावई मात। हे भृगुनाथ, यदि हम सचमुच ब्राह्मण कहकर निरादर करते हैं तो यह सत्य सुनिए। फिर संसार में ऐसा कौन योद्धा है जिसे हम डर के मारे मस्तक नवाएं। मित्रों,
अब आगे की कथा जो है अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए जय श्री राम।